जानता होगा टीम रॉकेट और ऐश को बार बार परेशान करते हैं, लेकिन वो लोग खुद ही मुसीबत में पड़ जाते हैं। और क्या आपको पता है कि टीम रॉकेट का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पोकेमोन कौन सा है? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, वरना मैं बता देता हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपको पोकेमोन XYZ को हिंदी में देखना है तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से जाकर आराम से डाउनलोड करके देख सकते हो। लेकिन पहले ये फैक्ट सुन लो। तो जेम्स ने एक बंदे से मैगी कार्प को खरीदा था, तब जैसे ने कहा था कि इस पोकेमोन को फेंक दो, ये हमारे किसी काम का नहीं है। फिर तुरंत ही मैगी कार्प गैरेडोस में इवॉल्व हो जाता है और इवॉल्व होते ही वो टीम रॉकेट की पूरी टीम को वहां से भगा देता है। वो अब तक का उनका